हेलो गाइस, वेलकम टू माय ब्लॉग। जैसे कि हमने कल बोला था गाइस, अगर रिद्धि कल आज आ गई है, रिद्धि वापस आ गई है गाइस। तो अभी हम नीचे चलते हैं, ठीक है। तो अभी रिद्धि से मिलाते हैं, इतने दिनों बाद आई है गाइस, और मैंने भी इतने दिनों बाद ब्लॉग बनाया था। ओके, तो अभी हम चलते हैं नीचे। और कल का ब्लॉग नहीं देखा तो जल्दी से देख लो यार, क्या कर रहे हो गाइस। अभी हम नीचे आ गए हैं, ये देखो माजी भी आ गई है इतने दिनों बाद। हेलो कर दो। हेलो। हाँ? चाचू हेलो कर दो। हेलो। सीधी हेलो कर। आ गई है देखो। सीधी हेलो गाइस। पता नहीं क्या बना रही है। गुस्सा आता जा रहा है तेरी बातों पे। लगता है पापा जी भी आ गए। पापा जी आ गए, पापा जी। ये देखो गाइस, पापा जी हेलो कर दो। हेलो हेलो। हेलो हैं अंदर। चलो गाइस, अभी हम अंदर चलते हैं। तुझे क्या हुआ बेटा? जा टकली, अब क्या हुआ? चलो ऊपर। चलो गाइस, अभी हम चलते हैं। अरे लड्डू ले जा खाएंगे तो। क्या कह रही है? क्या बोल गई? देख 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 देख। क्या बोला था? हंसगी, ए हंसगी हंसगी दांत टूट गया है दूसरा भी दिखाइए। तो ये तो आ जाएगा जल्दी। दांत टूट गया इसका। क्या रख दिया? हाँ तो अच्छी बात है ना। क्या हुआ था? जा दीदी चाबी लेकर आना, ढूंढ के बाइक की जा। ए ला चाबी तो हम लेके ऊपर बाइक चलते हैं। चलो भाई, अभी हम चलते हैं। देखो पापा जी के पीछे पीछे जा रही है। पागल ही है, क्या कर सकते हैं। चलो गाइस, चलते हैं। चलो गाइस, अभी हम पापा जी को पानी देते हैं। हेलो करो। हेलो। पूरा फेस पे नहीं लगाता। देखो गाइस, पापा जी क्या लाए, रुद्राक्ष। की ब्राइटनेस बढ़ाया कर तब बनेगी। उसने देखो रुद्राक्ष गाइस, मलाई है। कौन किसकी मुखी है, कौन सी मुखी है? 5 रुपए हो जाए काम आएगी। आप मेरे लिए वो भी नहीं लाए ना, चॉकलेट शेक? हैं? बंद कर कोई बात। हेलो करो, पहले हेलो करो। हेलो। तो गाइस, बात हो गई है, ठीक है। नाइस। वो भौंक रहे हैं ना इसलिए। हेलो करो। हेलो हेलो करो। हेलो एवर एवर एवर।
आज जहाँ गए थे ना पता कर आया 3 महीने बाद फिर क्या बिल्ले देगी पिटबुल गाइस पिटबुल आने वाला है यार। थे उसपे 2 बिल्ले और थे दिए घर में क्यों? गौशाला के लिए रखे 2 कुत्ते पहले ही थे 2 बिल्ले भी हैं कौन से कलर के? वो ब्लैक और व्हाइट थे ब्लैक पालना है हमें। ब्लैक व्हाइट दोनों थे कौन ब्लैक पालना है? पलवाऊं? अच्छा था। देखो गाइस पलवाऊं क्या अभी? एक तो पलवाऊं। गाइस अगर आपके घर में भी फर्स्ट डॉग आने पे यही सीन हुआ था तो प्लीज कमेंट करना, ठीक है? बाकी वो तो ले आएंगे हम। गाइस या तो कैन कोर्सो लाएंगे। पापा जी डॉगी फाइनल है ना, या तो कैन कोर्सो या फिर पिटबुल। पिटबुल आएगा गाइस, पिटबुल के ज्यादा चांसेस है लेकिन हम कैन कोर्सो भी रख लेंगे और बगीरा भी होगा। 3 कुत्ते गाइस, मजा आ जाएंगे, ठीक है? और बाकी रिद्धि भी आ गई है तो क्या, तो आज के लिए बस इतना। ओके बाय, टेक केयर, लाइक कर देना, कमेंट कर देना और क्या कर देना सब्सक्राइब। ओके, और हमारा क्या बोलते हैं, पिटबुल या फिर कैन कोर्सो आना पक्का है, इन दोनों में से कोई एक ही आएगा। तो आज के लिए बस इतना। ओके बाय, टेक केयर, लाइक कर देना, कमेंट कर देना और क्या कर देना सब्सक्राइब। ओके बाय एंड टेक केयर।